الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون صدق الله المولانا العظيم یہ سورہ بقرہ کی 28ویں آیت ہے. اس سے پہلے اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ بنی اسرائیل کے اندر جو بری خصلتیں تھیں ان میں ایک بری خصلت تو یہ ہے کہ جب جب بھی کوئی نبی اللہ تبارک تعالیٰ کی جانب سے ان کے پاس تشریف لائے اور اللہ تبارک تعالیٰ کے پیغامات اور ہدایت ان کے پاس لے کر آئے تو وہ تکبر کرنے لگے اور ان چیزوں کا انہوں نے انکار کیا. لا تہوا انفسکم, ایسی چیزیں جو ان کو بھاتی نہیں تھی, ان کا جی نہیں چاہتا تھا کہ ایسا حکم آ جائے اور ہم کو ایسا عمل کرنا پڑے. تو انہوں نے کیا کیا, ففریقاً کذبتم وفریقاً تقتلون, کہ ایک جماعت کو تو تم لوگوں نے جھٹلایا اور ایک جماعت کو تم نے شہید کر دیا. اب سوال یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو یہود مدینہ طیبہ میں تھے تو بظاہر تو انہوں نے کسی کو قتل نہیں کیا, کسی نبی کو شہید نہیں کیا, اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تم نے ایک جماعت کو شہید کیا. اس کا جواب یہ ہے, ان لوگوں کو معلوم تھا کہ ہمارے اسلاف نے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ کیا معاملہ کیا اور خوب جانتے تھے, اور ان کی ان بدعملیوں پر وہ راضی تھے. اپنے اسلاف جو ان کے گزر چکے تھے جو لوگ, تو انہوں نے جو جو اعمال کیے, جو معاملات انہوں نے کیے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ, ان پر ان کو کوئی اعتراض نہیں تھا, بلکہ وہ کہتے تھے کہ ہمارے پرانوں نے بالکل صحیح کیا ہے, ٹھیک کیا ہے. اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے تکذیب کی نسبت اور قتل کی نسبت موجودہ لوگوں کی طرف بھی کی, تم ایسا کرتے ہو. پھر دوسری بات یہ ہے کہ ان لوگوں نے تو پہلے نبیوں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی تکذیب کی اور ان کو شہید کیا, اور وہ جو موجودہ لوگ اس وقت تھے مدینہ طیبہ میں, تو انہوں نے بھی کون سی کمی کی, انہوں نے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تکذیب کی اور ان کے شہید کرنے کے لیے انہوں نے طرح طرح کی پروگرام بنا لیے. جیسے کل آ گیا ایک مرتبہ پتھر اٹھا کے اوپر لے گئے مکان کے اوپر تاکہ اوپر سے نیچے گرا دیں, ایک مرتبہ بکری کے گوشت میں انہوں نے زہر ملا دیا. خلم خلا تو حملہ نہیں کر سکتے تھے, ان کو معلوم تھا کہ صحابہ کرام ان کو چھوڑیں گے نہیں, ٹکڑے ٹکڑے کر لیں گے, لیکن یہ ساری کاروائیاں وہ کرتے رہتے تھے. تو بہرحال یہ ان کی ایک برائی بیان ہوئی کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ انہوں نے کیا معاملہ کیا. آگے ان کی اور ایک برائی بیان ہو رہی, بری خصلت کیا, جب ان سے کہا جاتا تھا کہ آپ اسلام قبول کر لو, ایمان قبول کر لو, اور واعظ و نصیحت صحابہ کرام ان کو کرتے تھے یا خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو جواب میں کہتے تھے وقالو قلوبنا غلف, وہ کہتے تھے بھائی ہمارے دل پر تو غلاف ہے, ہمارے دل کے اوپر کیا ہے غلاف ہے, یہ کہتے تھے. غلفن یہ کیا چیز ہے, اس کے دو معنی لکھے ہیں مفسرین نے. ایک تو یہ ہے کہ یہ ہے اغلف کی جمع, کس کی, جیسے احمر کی جمع حمر اغلف, تو اس وقت اس کے کیا معنی ہیں. اغلف اس چیز کو کہتے ہیں جو کسی غلاف کے اندر ہو, محفوظ ہو, کسی پردے کے اندر کسی اور چیز میں آپ نے اس کو بند کر کے رکھا ہو. جیسے قرآن پاک کو آپ غلاف کے اندر رکھ لیتے ہیں, اوپر سے غلاف چڑھا ہوا ہوتا ہے, گرد و غبار اندر نہیں پہنچتا ہے, کسی شخص کی نظر بھی اندر نہیں جاتی ہے کہ یہ قرآن پاک کیسا ہے, یہ کس طرح سے لکھا ہوا ہے, کس طرح کیا چیز ہے, کیونکہ غلاف کے اندر ہے. تو اس لیے وہ کہتے تھے کہ قلوبنا غلف, ہمارے دل تو کیا ہیں غلف ہیں, اغلف کی جمع. اس کا مطلب تو یہ ہے کہ ہمارے دل غلافوں کے اندر رکھے ہوئے ہیں, اوپر سے غلاف چڑھا ہوا ہے, اس لیے تمہاری باتوں کا اثر ہمارے دل پر نہیں آتا ہے.
यानी मुसलमानों से कहते थे जो तुम हमको वाज़ नसीहत करते हो और इस्लाम कबूल करने के लिए जो तुम हिदायत हमको देते हो, तरगीब देते हो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ईमान लाओ, उनकी शरीयत को मानो, उनको नबी मान लो, ये जो तुम हमें नसीहत कर रहे हो, इस नसीहत का असर हमारे दिलों पर नहीं पड़ता है। क्यों? उसकी वजह यह है कि हमारे दिल जो है गिलाफ के अंदर है, हमारे दिल जो है गिलाफ के, उनके ऊपर एक गिलाफ लगा चढ़ा हुआ है, कवर चढ़ा हुआ है, नहीं तो तुम्हारी बातों का असर वहाँ नहीं जाता। अगर गिलाफ चढ़ा हुआ न होता तो फिर तुम्हारी बातों का असर आ जाता। तो वो कहते थे हमारे दिल तो गुल्फ हैं, एक माना तो ये। दूसरी बात यह है कि इस ये जो गुल्फन है ये गिलाफ की जमा है। किसकी? पहले तो मैंने बताया था अगलफ, अगलफ की जमा है कि वो चीज़ जो गिलाफ के अंदर हो। दूसरा ये तो खुद गिलाफ की जमा है। किसकी? जी असल में था गुलूफुन, क्या जैसे किताब की जमा कुतुबुन, रसूल की जमा रसूलुन, तो ये गुलूफुन था लाम के जम्मे के साथ, जैसे अकरात में जम्मा भी है। तो तख़फीफ की वजह से, इसको हल्का पढ़ने की वजह से लाम को साकिन पढ़ा गया, तो गुलफुन, क्या गुलफुन। तो वो कालू कुलूबना गुलफुन, हमारे दिल तो गुल्फ हैं। क्या मतलब ये है? हमारे दिल तो खुद गिलाफ हैं, हमारे दिल को, तो गिलाफ का मतलब कि हमारे दिलों के अंदर तो उलूम भरे हुए हैं, हमारे दिल खुद मिसले गिलाफ के हैं। पहली शक्ल में तो हमारे दिल तो मिसले उस चीज़ के हैं जो गिलाफ के अंदर है, ऊपर से गिलाफ चढ़ा हुआ है। दूसरा तर्जमे के अतबार से ये होगा हमारे दिल तो खुद गिलाफ है, इसके अंदर कोई चीज़ रखी हुई है, इसलिए अब कोई और चीज़ इसके अंदर भरने की गुंजाइश नहीं है। गोया कहना ये चाहते थे हमारे दिल तो खुद इल्म के बर्तन है, इल्म के, इल्म से भरे हुए हैं, तौरात का इल्म इसके अंदर है, मुसलसम की तालीमात से भरा हुआ है, अब किसी दूसरे की कोई बात सुनने की हमें कोई ज़रूरत नहीं है। भाई जब बर्तन भरा हुआ हो, टंकी भरी हुई हो पानी से, आप कहेंगे साहब इसमें इसको और पानी भर, वो कहेगा जनाब ये तो फुल है, इसमें तो आप भरने की ज़रूरत नहीं है, और आप पानी भरना चाहें इसमें तो पहले से पानी है। और अगर वो दूध की टंकी है, आप दूध भरना चाहोगे, हमारे पास तो पहले से दूध भरा हुआ है, और कहीं डाल दो इसमें गुंजाइश नहीं है। गोया कहने का मतलब यह, वो कहते थे ये वाज़ नसीहत और किसी को कर लो, बुत परस्तों का वाज़ नसीहत कर लो, तो हमें तुम्हारे वाज़ नसीहत की कोई ज़रूरत नहीं है, इसलिए कि हमारे दिल जो है ये तो पहले से भरे हुए हैं इल्म से, अब हमको क्या इल्म सिखाओगे। तो ये वो कहते थे कि वह कालू कुलूबना गुल्फ, कि हमारे दिल तो क्या हैं गिलाफ में है, क्या है कि हमारे दिल खुद जो है इल्म के बर्तन हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं बल बिल्कुल ऐसा नहीं है, न इनके दिलों में कोई इल्म है, ये सिर्फ हसद है और किबर है और गरूर है, ये उसे भरे हुए हैं। तो और ये जो कहते हैं कि हमारे दिलों के ऊपर कवर चढ़ा हुआ है, तुम्हारी बातों का असर नहीं, कहते हैं कि ये कवर कोई इल्म वगैरह का नहीं है बल्कि ये लानत का असर है। किसका? बल लानहुमुल्लाह बिकुफ्रिहिम, असल बात तो ये है कि अल्लाह ने लानत की है इनके कुफर की वजह से इनके ऊपर, और इनके दिल जो है वो काले हो चुके हैं। बल रान आला कुलूबिहिम, इनके दिल ख़त्म हो चुके हैं, अब ये दिल के गोया मुर्दा हो चुके हैं, इसलिए फ़कलीलम मा युमिनून, ये बहुत थोड़ा ईमान लाएंगे। इसका क्या मतलब है भाई बहुत थोड़ा ईमान लाएंगे? इसका मतलब तो ये है कि हल्का फुल्का तो ये अल्लाह ताला को भी मानते हैं अपनी किताब के एतबार से, और आखिरत के वो किसी दर्जे मान लेते हैं, लेकिन वो ईमान नाकाफ़ी है। वो ईमान तो नाकाफ़ी कैसे है भाई? एक चीज़ आपके पास है लेकिन काफ़ी नहीं है, मसलन आपको वज़ू बनाना है तो एक प्याला पानी है, तो क्या आप एक प्याले पानी से वज़ू बना लेंगे? तो हम कहेंगे भाई पानी तो है लेकिन तो नाकाफ़ी है, तो न होने के बराबर है। आपको भूख लगी है, खाना खाना है, तो एक चम्मच में हमने आपको चावल पेश कर लिए, ये लीजिए साहब, तो आप कहेंगे साहब इससे मुझे मेरा क्या होगा, इससे तो कुछ भी नहीं होगा, तो इसलिए कि आप उसको लेंगे ही नहीं, अपने कि इससे क्या होगा। तो इस तरह से ये जो उनके पास थोड़ा सा ईमान है, क्या कि वो कह रहे हैं कि हाँ अल्लाह ताला भी है आखिरत भी है, कहते हैं ये नजात के लिए नाकाफ़ी है, नजात के लिए, इसलिए कि अगर कोई शख्स तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए और एक का इनकार करे, क्या एक का इनकार करे, तो सबों का इनकार लाजिम आ जाएगा। अगर कोई आदमी कुरान पाक की 113 सूरतों को मान ले, एक सूरत का इनकार कर ले, तो मुसलमान रहेगा? मालूम यह हुआ कि अंबिया अलैहिस्सलाम का जो सिलसिला है, पूरे सिलसिले को मानना ज़रूरी है, तब ईमान मुकम्मल होगा। अगर एक का इनकार कर लिया, एक के इनकार से सबों का इनकार लाजिम आ जाएगा, इसलिए कि हर नबी ने यह बताया था
कि मेरे बाद में जो नबी आएगा उसकी तस्दीक कर लेना, और ख़ास तौर से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार कोई करेगा तो सारे नबियों का इनकार लाजिम आएगा। इसे कि तमाम अम्बिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खबर दी है, और ख़ुद तौरात में, इंजील में, ज़बूर में, उन सब में तज़किरा इस चीज़ का है कि आखिर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाएंगे। तो जब अल्लाह के नबी का इनकार कर लिया तो उनका ईमान ही कहाँ रहा। इसलिए फरमाया फ़क़लीलम मा युमिनून, ये लोग तो बहुत थोड़ा ईमान आएंगे। एक तर्जमा ये, क्योंकि कुरान पाक की शान अजीब गरीब है ना, ये ऐसे अल्फाज लाता है जिसका मफहूम बहुत वसी होता है। दूसरा मफहूम फ़क़लीलम मा युमिनून, बहुत थोड़े आदमी इनमें ईमान लाएंगे, यानी चंद ही आदमी ईमान लाएंगे, बाकी इनमें ईमान लाने वाला कोई नहीं है। और वो चंद आदमी कौन थे? वो हज़रत अब्दुल्लाह इब्न सलाम और उनके साथी। तो ये फरमाया कि ये यहूद ईमान लाने वाले नहीं हैं, फ़क़लील अम्मा, बस चंद ही लोग ईमान लाएंगे। तो दोनों तर्जुमे एक साथ हैं, दोनों सही है। जिन इनके पास जो ईमान है वो नाकाफ़ी है, ये भी सही है अपनी जगह पर। और यह है कि इनमें तो चंद ही अफराद ईमान लाएंगे, बाकी ईमान नहीं लाएंगे। तो गोया कि ये भी एक उनकी बुराई बयान की गई कि अपने बदबख्ती को उन्होंने खूबी और अपनी जो है वो कमाल जाहिर किया, कि ये तो बदबख्ती और नालायकी है, तुम हक को कबूल नहीं करते हो और इसको कमाल समझते हो। तो अल्लाह ताला ने फरमाया ये उनके कुफर की वजह से है और लानत हो गई है उनके ऊपर। तो ये दिलों का हाल है। तो और कुरान पाक ने ये जगह जगह फरमाया है फौसम्हुम आमा अबसारहुम, अब उनकी आंखों में वो रोशनी भी न रही जिससे वो हक़ पहचानते, अब उनके कान भी वो न रहे जो हक बात को सुन के कबूल कर लेते, उनके दिलों में अंदर भी वो सलाहियत नहीं रही। सुम्मुन बुक्मुन उम्यून फहुम ला यरजिऊन। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक मरतबा कि दिल चार किस्म के होते हैं। किनके? एक दिल तो वह है जो आईने की तरह साफ शफाफ है, बिल्कुल शीशे की तरह है, आईने की तरह है, तो उसमें गोया कि एक रोशन चराग है। तो एक दिल से ये तशबीह दे दी एक दिल को। दूसरा फरमाया वो जो बंद है किसी चीज़ में रखा हुआ है, गिलाफ में है, और गिलाफ का मुंह ऊपर से तागे से बांधा हुआ है। अब कोई चीज़ अंदर वाली चीज़ बाहर नहीं आ सकती, बाहर वाली चीज़ अंदर नहीं जा सकती, अंदर वाला कुफुर वगैरह अंदर ही रहेगा और बाहर की कोई चीज़ अंदर नहीं जाएगी। दो किस्म की होगी। तो तीसरा दिल हुआ अल्लाह ताला बचाए वो उल्टा है, क्या है कि दिल के अंदर कोई चीज़ आ जाए लेकिन वो उल्टा है, उसका जो मुँह है वो नीचे की तरफ है। एक और दिल है उसका एक साइड तो सफ़ेद है, एक साइड तो उसका सियाह है। अब इसमें चार मिसालें दे दी गई। आईने की तरह साफ शफाफ आयन फरमा, ये ईमान वाले का, किसका? ईमान वाला तस्दीक भी करता है, आमाल भी कर लेता है, तो उसके दिल को तशबीह दी उसके साथ। और दूसरा जिसको कहा कि वो उसका जो है वो बिल्कुल गिलाफ से वो बंद है, बिल्कुल आगे अंदर वाली चीज़ बाहर नहीं आ सकती, बाहर वाली चीज़ अंदर नहीं आ सकती है, कहते कि ये काफिर का दिल है। किसका? जिसका दिल उलट गया है तो ये तो मुनाफिक का दिल है। किसका? उलट ही बिल्कुल हो गया है। और जिसका दिल कुछ ऐसा है और कुछ ऐसा है, ये मुनाफिकीन की वो जमात है जो कभी ईमान की तरफ आ जाते थे फिर कुफर की तरफ जाते थे, कभी ईमान की तरफ आते थे फिर कुफर की तरफ जाते थे, जिसका बयान उसमें आया था वह आओ कसिब मिन समाई फ़ी ज़ुलमात वरात व बर्क, उसमें बताएगी मुनाफिकीन की दो मिसालें। तो यह आपने फरमाया। और फरमाया कि तो ईमान वाले का दिल जो है वो हमेशा रोशन रहता है, और काफिर का दिल जो है वो गोया कि वो बंद है ऊपर से, और मुनाफिक का दिल औंधा और उल्टा है। तो ये मिसाल आपने बयान फरमाई। तो आगे फरमाया कि यहूद के अंदर एक और चीज़ थी, क्या? मदीना तैयबा में जब इनकी लड़ाई होती थी कुफार के साथ यहूद की, चूँकि कुफार जो है वो गालिब आते थे यहूद के मुकाबले में, बड़े ताकतवर थे, तो वो लोग उस वक्त जो है दुआएं मांगते थे। दुआएं क्या मांगते थे? दुआएं मांगते थे कि या अल्लाह हम तुझसे सवाल करते हैं, हम तुझसे अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफैल में, उस उम्मी नबी के सदक़े तुफैल में हमसे सवाल करते हैं, उनको जल्द भेज दीजिए। क्या भेज दीजिए? ताकि हम उन पर ईमान लाएंगे और अल्लाह की मदद आपके उनके साथ होगी और फिर हम गालिब आएंगे। और ये लोग उनसे कहते भी थे जब ये हार जाते थे, कहते हैं कि कोई बात नहीं है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाने वाले, हम ईमान लाएंगे, अल्लाह की मदद उनके साथ होगी, हम गालिब आएंगे, तुम्हारे टुकड़े टुकड़े करके रख देंगे,
ये बार बार वो ओस और खजरज से कहती थी, तो उनके जहनों में ये बात बार बार आती थी। तो इस तरह से वो दुआएं मांगते थे। दुरी मंसूर जो हदीस की तफसीर की किताब है, उसमें हाकिम और बैहकी के हवाले से हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास अब्दुल्लाह इब्ने मसूद की रिवायत उन्होंने नकल की है, क्या अल्लाहुम्मा रब्बना इन्ना नसअलुका बिहक़ अहमद नबी उम्मी अल्लज़ी वअदतना अन तुख़रिजहु लना फी आखिरि ज़मान व बिकिताबिका अल्लज़ी तुनज़्ज़िलु अलैहि आखिरा मा तुनज़्ज़िलु अन तंसुरना अला आदाइना। ये दुआएं मांगते थे कि हमारे दुश्मनों के ऊपर आप हमको क्या दे दे, फतह दे दे। कभी ये कहते थे कि ए अल्लाह हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और वो किताब जो उन पर नाजिल हो जाए उनके तुफैल में आपसे दुआएं मांगते हैं, हमारी हमें फतह फरमा, नसीब फरमा, हमारी मदद फरमा। तो अब अल्लाह ताला फरमाते हैं कि पहले तो ये कहते थे, अब जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो देखो मामला उल्टा कर दिया उन लोगों ने। फरमाते हैं वलम्मा जाअहुम किताबुम मिन इंदिल्लाहि मुसद्दिकुल लिमा माहुम مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ وَكَانُوا مِنْ قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ فَلَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الْكَافِرِينَ وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ اور جب پہنچی ان کے پاس کتاب من عند اللہ کس کی جانب سے अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से जब उनके पास किताब पहुंच गई मुसद्दिकुल लिमा माहुम, वो किताब तस्दीक करती थी उस चीज़ की जो उनके पास थी, यानी उनकी किताब की तौरात की वो तस्दीक करती थी वो किताब, यानी कुरान पाक जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाजिल हुआ तो इस कुरान पाक ने किसी किताब की तकज़ीब नहीं की, किसी किताब को काटा नहीं, बल्कि हर किताब की इसने तस्दीक की, इंजील की और ज़बूर की और तौरात की कि हाँ ये किताबें हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनको भेजा है और इनका एहतराम सिखाया कुरान पाक ने, तो उनके मजामीन की तस्दीक की जो उसमें असल नाजिल हुए थे। साथ में ये भी फरमाया इन लोगों ने उनको क्या कर लिया, उस किताब को अब बदल दिया है, लेकिन नफ़्स तौरात, नफ़्स इंजील, नफ़्स ज़बूर, इसका तज़किरा तो खुद कुरान पाक में है कि हमने तौरात नाजिल की, इन्ना अनज़लना तौरात फ़ीहा हुदन व नूर व आतैना दाऊद ज़बूरा। तो इस तरह से ज़बूर और इंजील और तौरात का तज़किरा खुद कुरान पाक में है, तो इसलिए कुरान पाक ने उन किताबों की तकज़ीब नहीं की कि नहीं साहब वो किताबें तो कुछ भी नहीं, फरमाया नहीं वो किताबें हैं अल्लाह ताला की जानिब से नाजिल करते हैं और हमारे लिए ये हुक्म है कि हमको उन किताबों पर भी ईमान लाना ज़रूरी है कि हाँ तौरात भी अल्लाह की किताब, इंजील भी अल्लाह की किताब, ज़बूर भी अल्लाह ताला की किताब। अब जो इस वक्त मौजूद दुनिया में है ये भी यकीन रखना है, ईमान रखना है, वो अपनी उस पोजिशन पर नहीं है, वो तो सब बदल चुकी हैं, बदल दी गई हैं वो किताबें। तो ये फरमाया कि जब उनके पास किताब पहुंची जो किताब तस्दीक करने वाली थी उनकी जो उनके साथ थी, मालूम ये हुआ कि अगर कोई किताब तकज़ीब करती तो आप मुखालफत कर लेते, लेकिन वो तो आपकी किताब की तस्दीक करती है, इसलिए तो आपको जल्दी से क्या करना चाहिए, ईमान कबूल करना चाहिए। वकानू मिन कबलु, और ये यहूद इससे पहले, किससे पहले, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाहिर होने से पहले, कुरान पाक नाजिल होने से पहले क्या करते थे, यस्तफ्तिहूना अलल्लज़ीना कफरू, ये फतह मांगते थे, ये फतह मांगते थे काफिरों के ऊपर, गलबा मांगते थे काफिरों के ऊपर। किस चीज़ की से थे गलबा मांगते थे, कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेज दीजिए ताकि हमको गलबा नसीब हो जाए। एक तर्जमा इसका यस्तफ्तिहून का ये है, दूसरा मतलब ये है कि ये यस्तफ्तिहून यफ्तहून के माने में है, तो उसका तर्जमा यह है ये लोग रसूलुल्लाह सल्लम के आने से पहले खुद उनके आने की खबर देते थे, ये लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले खुद उनके आने की खबर देते थे और कहते थे कि नबी आखिर जमान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाने वाले हैं। फलम्मा जाअहुम्मा अरफू, फलम्मा फिर जब, जाअहुम वो हजरत तशरीफ लाए उनके पास, मा अरफू जिसको उन्होंने पहचाना, यानी वो चीज़ उनके पास आ गई, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और कुरान पाक उनके पास आ गया, अरफू ने उसको पहचान लिया, खूब पहचान लिया कि हाँ ये वही नबी है, खूब पहचान लिया ये कुरान पाक सच्ची किताब है। कफरू बिही, तो उन्होंने उसका इनकार कर लिया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी इनकार कर लिया और कुरान पाक का भी इनकार कर लिया, साफ इनकार कर लिया। सवाल है इनकार क्यों कर लिया, उसकी वजह आगे आएगी, हसद की वजह से, किसकी वजह से, क्योंकि वो या उनके जहनों में ये था
कि ये नबूवत तो गया कि हमारी वरासत है, तो साल हाँ साल से और सदियों से ये नबूवत का सिलसिला हमारे ख़ानदान में चला आ रहा है। उनके जहन में ये था कि आखिरी नबी भी हमें में होना चाहिए, लेकिन जब देखा वो तो अरब में नमूदार हो गई तो बस यहाँ से हसद शुरू हो गया। हालांकि अल्लाह के नबी सुन के साथ हसद नहीं करना चाहिए भाई, अल्लाह ताला किसी को नबी बनाकर भेज दे तो जाहिर सी बात है हर एक आदमी को मानना है। इसलिए फरमाया फलम्मा जाअहुम्मा अरफू, फिर जब वो पहुंचा उनको उनके पास जिसको उन्होंने खूब पहचान लिया, तो कितना पहचाना, यारिफूनहु कमा यारिफून अबनाअहुम, वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरह पहचानते थे जिस तरह अपने औलाद को पहचानते, अपने बेटों को पहचानते, अपने बेटों को पहचानने में कोई उनको शक शुबा नहीं है। इसी तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचानने में उनको बिल्कुल शक शुबा नहीं है। फरमाते हैं फलानतुल्लाहि अलल काफिरीन, बस लानत हो अल्लाह ताला की काफिरीन के ऊपर, इन्हें गोया कि इन्होंने कुफर किया, पहचाना पहचानने के बावजूद, इसलिए इन पर लानत हो गई। अब इन्होंने क्या किया, गोया कि इन्होंने अपने जान को भेज डाला, दोजख को खरीद लिया, दोजख को, इसलिए अल्लाह ताला फरमाते हैं क्या बुरा सौदा इन्होंने किया। हालांकि इनको तो ऐसा करना चाहिए था कि दोजख से बचने के लिए इनको ईमान कबूल करना चाहिए था, इन्होंने उसका उल्टा कर लिया, क्या कर लिया, इन्होंने खरीद लिया। तो ये जो इश्तरो है ये अजदाद में से, अजदाद का मतलब है, इश्तरो का तर्जमा होता है खरीदना भी और बेचना भी, दोनों तर्जमा कर सकते हैं इसका। बिस मश्तरौ बिही अनफुसहुम, क्या है बुरी चीज़ जो उन्होंने अपने जानों के बदले में खरीद ली और अपने जानों को भेज डाला। तो खरीदा क्या और भेजा क्या, अपनी जान भेज डाली और खरीद के लिए अल्लाह का गज़ब और दोजख और आग। बिस मश्तरौ बिही अनफुसहुम, अपने दूसरा तर्जमा करेंगे, बुरी है वो चीज़, बुरा सौदा है वो जो उन्होंने खरीद लिया अपने जानों को। जी तो ये मतलब तो ये है कि उनको तो चाहिए था अपने जान को छुड़ा लेते दोजख के अजाब से, ईमान के ज़रिए से, अमाल के ज़रिए से, लेकिन ऐसा उन्होंने नहीं किया। तो उन्होंने बहुत बुरी चीज़ है जो उन्होंने मोल ली, या बहुत बुरी चीज़ है जो उन्होंने भेज डाली, अपने जानों को भेज डाला, दोजख को ख़रीद लिया। क्या किया, ऐं यकफुरू, ये कि वो मुनकिर हो गए, उन्होंने इनकार कर लिया, कुफर कर लिया, किस चीज़ का, बिमा अंज़लल्लाह, वो जो अल्लाह तबारक तआला ने नाजिल फरमाया यानी कुरान पाक, क्यों, बगयन, जिद की वजह से, किसकी वजह से, जिद क्या थी, अय्युनज़िलल्लाहु मिन फ़ज़लिही अला मन यशाउ मिन इबादिही, ये कि अल्लाह तबारक तआला उतारे अपने फजल करम से जिस पर चाहे अपने बंदों में से, क्या अपने बंदों में से जिस बंदे पर चाहे वही नाजिल फरमाए। इस पर उनको उनको हसद आ गया, जिद उन्होंने की कि ये वही हमारे लोगों में से किसी पर नाजिल क्यों नहीं हुई, एक अरब के शख्स पर वही नाजिल क्यों हुई, बस ये जिद उनके ऊपर थी। अब इस जिद की वजह से क्या हुआ, अल्लाह ताला फरमाते हैं फबाऊ बिगज़बिन अला गज़ब, अस्तग़फिरुल्लाह, क्या, तो गज़ब के ऊपर गज़ब के मुस्तहिक हो गए, गज़ब के ऊपर। अब ये गज़ब कौन कौन से, कहते हैं कि एक गज़ब तो यह है कि यहूद ने तो ईसा अलैहिस्सलाम का भी इनकार किया था, वो भी एक गज़ब था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार किया था, ये भी एक गज़ब है। फिर दूसरी बात यह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुल्लम खुल्ला इनकार कर लिया, तो ये भी गज़ब के ऊपर क्या है, गज़ब है। फिर दूसरी बात यह है कि अपनी किताबों पर भी ईमान कहाँ रहा, अपनी किताबों पर भी ईमान नहीं रहा, उसका बयान आगे आएगा। इसलिए कि तौरात में लिखा हुआ था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाएंगे, तो तौरात पर भी उनका ईमान नहीं रहा। ये तो बस सिर्फ ये कहते थे कि हाँ तौरात पर हमारा ईमान है, हकीकतन उस पर भी ईमान इसलिए नहीं रहा कि तौरात की आयतों का इनकार करते थे। इसलिए फरमा फबाउ बिगज़बिन अला गज़ब, तो गज़ब के ऊपर गज़ब, गुस्से के ऊपर गुस्सा, इसके मुस्तहिक वो हो गए, यानी जितनी उन्होंने नाफरमानियाँ की तो इस तरह से अल्लाह ताला का गज़ब उनके ऊपर बढ़ता रह गया। वलिल काफिरीन अज़ाबुम मुहीन, काफिरों के लिए ज़िल्लत वाला अजाब है, यानी काफिरों को जो अजाब दिया जाएगा वो अजाब क्या होगा, वो तज़लील और तहक़ीर के लिए होता है होगा। तो अगर कोई मुसलमान दोज़ख में जाएगा तो फरमाते वो सफाई के लिए होगा, किसके लिए, सफाई के लिए होगा। जैसे मिसाल के तौर पर
कोई शख्स अपने बेटे की भी पिटाई करता है, उस्ताद शागिर्द की पिटाई करता है उसको अदब देने के लिए, क्या इसके लिए समझाने के लिए, लेकिन दुश्मन को जो सजा दी जाती है वो तजलील के लिए, और अपनों को जो अदब देने के लिए वो सजा दी जाती है। तो इस तरह से अल्लाह ताला फरमाए वलिल काफिरीन अदाब मुहीन, मुहीन के माने आते हैं जलील करने वाला, तो उनके लिए जलील करने वाला अजाब होगा, जिल्लत का अजाब होगा कि उन्होंने इनकार किया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। आगे और एक शनात बयान हो रही है, क्या वइजा क़ील लहुम आमिनू बिमा अंज़लल्लाह قَالُوا نُؤْمِنُ بِمَا أُنْزِلَ عَلَيْنَا وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا جب ان سے کہا جاتا تھا ایمان لاؤ بما انزل اللہ اس کلام پر اس کتاب پر جو کتاب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی ہے اس پر ایمان لاؤ وہ جواب میں کہتے تھے قَالُوا نُؤْمِنُ وہ کہتے تھے کہ ہم مانیں گے बिमा उंज़िला अलैना जो हम पर नाजिल हुआ, जो हम पर इसके अलावा हम मानने के लिए तैयार, यानी जो तौरात हमारे पास है बस हमारे लिए काफ़ी है, मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शरीयत मंसूख नहीं हुई, बस हम एक नबी की किताब को मान रहे हैं, उनकी शरीयत पर चल रहे हैं, हालांकि उस पर भी नहीं चल रहे थे, लेकिन कहते थे हमें और किसी के मानने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये अल्लाह तबारक तआला फरमाते हैं जब उनसे कहा जाता है कि ईमान ले आओ उस पर जो अल्लाह तबारक ने उतारा है यानी कुरान पाक, तो कहते थे नुग्मिनु बिमा उन्ज़िला अलैना, हम ईमान लाएंगे, हम मानेंगे उस पर जो हमारे ऊपर नाजिल हुआ, इससे अलावा हमको मानने की कोई ज़रूरत, यह है ज़िद कि जो भाई जो हमारे हमारे ऊपर जो नाजिल हुआ है उसको तो हम मानने के लिए तैयार हैं, हमारे अलावा किसी पर नाजिल हुआ हो चाहे आसमान से ही नाजिल हुआ हो हम उसके लिए मानने के लिए तैयार नहीं है, ये कैसी बदबख्ती है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं और वो क्या करते हैं वयकफुरून बिमा वरा, वरा से मुराद यहाँ उसके अलावा, तो उसके अलावा को वो इनकार करते थे। तो यहूद ने इंजील का भी इनकार कर लिया और कुरान पाक का भी इनकार कर लिया, कहने लगे बस जो हमारे आदमी पर हमारे ख़ानदान वालों पर जो नाजिल हुआ है बस हम पर इस्मा लाएंगे ला चुके हैं, अब हमको और कोई मानने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह ताला फरमाते हैं हालाँकि ये जो नाजिल हुआ है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वो हक भी है, क्या है, और वो उनके किताबों की तस्दीक भी करता है, वहुवल हक्कु मुसद्दिकन लिमा माहुम, और वो हक है यानी कुरान पाक सच्ची किताब है, सच्चा कलाम है, मुसद्दिकन लिमा माहुम, और वो किताब ये कुरान पाक उन किताबों की तस्दीक करती है, उन किताबों को उनकी काट नहीं करता है, बिल्कुल उनको बताता है कि हाँ ये भी अल्लाह की किताबें हैं, लिमा माहुम जो कुछ उन यहूद के पास है। अब वो कहते थे हम सिर्फ उतना मानेंगे जो हमारे ऊपर नाजिल हुआ है, अब बहुत अच्छा उतना मानोगे ठीक है, अगर उतने पर ही आप ईमान लाते सही ईमान होता, कुल आप इनसे फरमा दीजिए फलिमा तक्तुलून अंबिया अल्लाह मिन कबल इन कुंतुम मुमिनीन, फलिमा तक्तुलून अंबिया अल्लाह, फिर मुझे बताओ कि इससे पहले अंबिया अलैहिस्सलाम को तुमने शहीद क्यों किया, शहीद ज़करिया अलैहिस्सलाम को क्यों शहीद किया और हज़रत यहया अलैहिस्सलाम को क्यों शहीद किया आपने, क्योंकि आपके असलाफ ने तो ये किया है, अगर तुम ये कहते हो कि हम सिर्फ उस किताब को मानेंगे जो हमारे ऊपर नाजिल हुई है, चलो ठीक है यही मान लेंगे, तो फिर अपने नबियों को जो बनी इसराइल उनको शहीद क्यों किया, मिन कबल इससे पहले इन कुंतुम मुमिनीन, अगर तुम वाकई अपनी किताब पर ईमान लाने वाले हो मालूम हुआ कि तुम्हें अपनी किताब पर भी ईमान नहीं है, ये फरमाया। और आगे और एक उनकी बुराई बयान हो रही है, क्या अल्लाह ताला उनको याद दिला रहे हैं, देखो मूसा अलैहिस्सलाम तुम्हारे पास वाज़े दलाइल लेकर आए तौहीद के कि अल्लाह तबारक ताला के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है, फिर भी देख लो अपनी खसलत, क्या वलक़द जाअकुम मूसा बिल बय्यिनात, यकीनन मूसा अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए तुम्हारे पास और मौजज़ात लेकर, बड़े बड़े मौजज़ात उन्होंने दिखाए, यद बैजा उन्होंने दिखाया कि दस्ते मुबारक निकालते थे वो चमकता था, असा शरीफ उनके हाथ में था उसका अजदा बनता था, दरिया तुम्हारे आंखों के सामने फट गया और उसके 12 रास्ते बन गए, और उसके बाद जो फिरौन तुम्हारे निगाहों के सामने माँ लश्कर के डूब गया, और फिर तौरात नाजिल होने से पहले
वादी तीह में बहुत सारे वाक़ियात पेश आए, बहुत तो उसके बाद नाजिल वाक़ियात पेश आए, वो मौजज़ात तुमने अपने आँखों से देखे। तो मूसा अलैहिस्सलाम की तालीम भी यही थी। और लेकिन उसके बाद क्या हुआ, मूसा अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले गए जबल तूर पर और तुमने यहाँ से एक बछड़ा बना लिया माबूद, ये इसमें आयत में है। وَلَقَدْ جَاءَكُمْ مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ। موسیٰ علیہ السلام